भाई जिस आदमी की हमने ट्रॉली बनाई ना ये वाली, वो आदमी से चेक करने के लिए आया था। अब उसने चेक कैसे करी, ऐसे कान नाप रहा है, ऐसे ऐसे कान नाप रहा, प्लस चारों तरफ से इसकी हाइट नाप रहा और लंबाई चौड़ाई नाप के उन्होंने चेक करी है सारी। चेक करके जब गया भाई वो, अरे एक बात और कह गया, इस पे यहाँ पे पन्नी लग रही थी चारों तरफ। बोला कि पन्नी उतार के, और जो रंग की छिंटे लग रही ना, हल्की हल्की छिंटे ऐसी इस तरह की ये वाली, मैं कह रहा था सारी साफ़ करवा दियो भाई, रंग की छिंटे। बाकी हमने ऐसा साफ़ कर दी भाई।